टेम्पर लगा रहा था और सीधा 1200 का नुकसान हो गया। बताता हूँ कैसे हुआ। ये भाई आए थे अपने मोबाइल पे टेम्पर लगवाने और टेम्पर लगाते हुए मोबाइल मेरे से नीचे गिर जाता है और इसका फोल्डर बेकार हो चुका है। लेकिन इन भैया का माइंडसेट काफी अच्छा था। ये मेरे से बोलते हैं कि कोई बात नहीं है भैया, आप इसमें नया फोल्डर लगा दो, थोड़े पैसे मैं दे दूंगा, थोड़े पैसे आप दे देना। और फिर इतना सुनते ही मैं भाई के मोबाइल का फोल्डर मार्केट से मंगा लेता हूँ और इसे पहले जैसा करने में लग जाता हूँ। और सबसे अच्छी बात तो मेरे लिए ये थी कि भैया ने मेरी मजबूरी को समझा, तो हम भैया के मोबाइल में पहले से अच्छी क्वालिटी का फोल्डर लगा के देंगे। और भैया ने आज मेरा नुकसान होने से भी बचा लिया है। भाई के फोन में अच्छे से फोल्डर को लगाकर, फोल्डर को चेक करके, फोन को पैक करके भाई को देते हैं। और भाई बोलते हैं गलती सबसे होती रहती है।